ये आ चुके हैं जी पानी। ढीला छोड़ दो उसे आप। चलो सो ये जो पानी आप देख रहे हैं ये हमने ये नीचे कुएं से निकाला है। शिंक्यारी में जो है आज भी कुएं का ट्रेंड चलता है। मनसेरा का विलेज है, काफ़ी गहराई है। ये हमने इसको पहले नीचे फेंका, उसके बाद से लपेट के जो है ना ऊपर उठाया।